प्लंजर फॉर्म कंप्लीट सेट विदाउट मोटर, सक्शन बाय प्रेशर बाय गन, फॉर्म मोटर नोजल सेट, कपलिंग वगैरह डाल दिया है। ठीक है भाई, विदाउट मोटर जिस कस्टमर के पास मोटर पड़ा हुआ है तो ये सेटअप एकदम बढ़िया रहेगा ऑटोमेटिक करने के लिए, फॉर्म वगैरह वॉश करने के लिए, जेसीबी ट्रक आइसर वगैरह वॉश करने के लिए। ठीक है, इसके अंदर आपको 3 HP का मोटर भी लग जाएगा, 2 HP का लगाना है लग जाएगा, 5 HP का लगाना है लग जाएगा। ठीक है, पूरा कंप्लीट प्रेशर देगा, 3 HP 5 HP में प्रेशर ज़्यादा देगा। ठीक है, कंप्लीट सेट ऑर्डर करने के लिए डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया है।